नमस्कार दोस्तों, आपका हमारी चैनल फैक्ट्स हिंदी में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसे नुस्खे के बारे में जिसका उपयोग करके अगर आपके गले में दर्द हो रहा है तो वह दर्द की समस्या हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। लेकिन दोस्तों, इस नुस्खे के बारे में बताने से पहले यदि आपने हमारी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारी वीडियो की सबसे पहली नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, गले में दर्द की समस्या के कई कारण हो सकते हैं। इसका सबसे पहला कारण होता है सर्दी या खांसी की समस्या होना। सर्दी खांसी के समय हमें गले में बहुत दर्द होता है जिसकी वजह से हमें बहुत सारी परेशानी होती है। इसके साथ ही गले में दर्द का कारण हो सकता है गाना गाना या फिर चिल्ला चिल्ला कर बोलना या फिर कुछ ऐसी चीज़ खा लेना जिससे आपका गला छिल गया हो। तो दोस्तों, ये आदि बहुत सारे ऐसे कारण हो सकते हैं गले में दर्द होने के। गले में दर्द जब भी होता है तो उससे हम बहुत परेशान हो जाते हैं, हमें बहुत बेचैनी होती है। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए एक ऐसा बेहतरीन नुस्खा लेकर आए हैं जिससे आपके गले में दर्द की समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। दोस्तों, इस नुस्खे के लिए आपको दो चीज़ों की आवश्यकता है। सबसे पहली चीज़ है शहद और दूसरी चीज़ जो है वो है नींबू का रस। दोस्तों, इन दोनों चीज़ों को मिलाकर हम आपके लिए एक ऐसा नुस्खा तैयार करेंगे जिससे आपके गले में दर्द की समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। दोस्तों, इसके लिए आप एक बाउल ले लें। अब इस बाउल में आपको 1 चम्मच शहद निकालना है। दोस्तों, शहद की सीरत गर्म होती है, यह हमारे गले को बहुत ही आराम पहुंचाती है। और इसके साथ ही अब आपको इस शहद में 1 चम्मच नींबू का रस मिलाना है। दोस्तों, अब इन दोनों चीज़ों को आप अच्छी तरह से मिक्स कर लें और एक मिश्रण तैयार कर लें। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं हमारा नुस्खा बनकर तैयार हो चुका है। अब इस नुस्खे का आपको सेवन कैसे करना है। दोस्तों, जब भी आपका गला दुख रहा हो तो आप इस नुस्खे को बनाकर पी लें और इसके पीने के बाद आधे घंटे तक कुछ भी न खाएं न पिएं। इससे आपके गले में ग्रीसिंग हो जाएगी और आपके गले में जो भी दर्द का कारण है उसकी हीलिंग हो जाएगी। दोस्तों, इस नुस्खे से तुरंत ही आपको गले के दर्द में आराम मिलेगा। दोस्तों, ये गले के दर्द को दूर करने का बहुत ही साधारण सा और बहुत ही बेहतरीन उपाय है। तो दोस्तों, यदि आपको हमारा यह नुस्खा पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट एवं शेयर ज़रूर करें। इसी तरह के कुछ रोचक तथ्यों को जानने के लिए देखते रहिए फैक्ट्स हिंदी।